तो राम राम सभी भाइयों को। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरी क्रेडिया की सिटी X1 सिंगल स्पीड बाइसिकल है, जो कि मैंने पिछले साल फ्लिपकार्ट से ख़रीदी थी। इसका परफॉर्मेंस तो बढ़िया है, पर पिछले कुछ दिनों से इसके ब्रेक बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं। इसके ब्रेक बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग साउंड प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो इसका सिंपल सा तरीका बताता हूँ, आपको कुछ नहीं करना। आपको ग्रीस लेना है और इसकी रिम्स पर बिल्कुल मामूली मात्रा में अप्लाई करना है। ध्यान रखिएगा कि ग्रीस ज़्यादा ना लगे, नहीं तो हो सकता है कि पहले तो आवाज़ कर रही थी, बाद में रुके भी नहीं। इस बात का ध्यान रखें। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें। धन्यवाद।